हेलो एवरीवन। आई होप आप बहुत सब अच्छे होंगे। ये हमने भारत पे से मंगवाया है, जो कि इसकी पैकिंग बहुत अच्छी भारत पे ने की है। ये इसके अंदर इसका बिल जो कि भारत पे वालों ने हमें भेजा है, और ये इसके अंदर एयरटेल का 5G प्लस सिम जो कि इंटरनेट को सपोर्ट करता है, और आपके जोन से आपका मोबाइल का नंबर है उसके साथ अटैच है। तो ये हमारा भारत पे मशीन है जो कि ट्रांजैक्शन के समय इनबिल्ट वॉइस के साथ भारत पे वालों ने प्रोवाइड किया है। ये इसका चार्जर है, फास्ट चार्जर, और ये डाटा केबल जो कि इसको चार्ज करने के लिए। ये QR कोड जो आपके मोबाइल नंबर के साथ अटैच एंड आपके बैंक के साथ अटैच है, और ये बुकलेट है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो इसे